ये नीचे की तरफ रास्ता जाता है इस छोटे से वाटरफॉल की तरफ जो गांव मूरत में वाक़या है। अभी हम चलते जा रहे हैं, रास्ता थोड़ा सा आगे से खतरनाक है। काफ़ी खूबसूरत जगह है जैसा कि आप देख सकते हैं। ये हम पहुंच गए। ये मेन रोड से तकरीबन 2 से 3 मिनट की तरफ नीचे की तरफ आना पड़ता है डाउन, तो हम इधर पहुंच जाते हैं। तमाम देखने वाले नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम और खुशामदीद। आज हम मौजूद हैं एक बहुत ही प्यारी जगह और कुदरती वाटरफॉल है, किस्मों का पानी है और बहुत ही इंजॉय करने वाली जगह है। ये हमने रावलपिंडी के मुज़फ़्फ़रात में एक और जगह को एक्सप्लोर किया है, एक खूबसूरत। और ये चश्मों का ताज़ा पानी, चश्मों का पानी जो पीछे गांव से एक जगह है जो हम आपको बाद में दिखाएंगे, वहाँ से पानी आ रहे हैं और पीने वाला पानी है। गांव को, पूरे गांव को सैराब भी करता है और बहुत ही प्यारी जगह है। और ये मोती गांव में मौजूद है जो कि बिल्कुल मोटरवे के साथ मौजूद है और इसको एक हमारा इंटरचेंज खलियाँ इंटरचेंज लगता है इसके साथ। और यहाँ से चक्री रोड से भी इसका लिंक लगता है, रास्ता जाता है। आपको पहले आगाह किया है कि जो नीचे हमें फल दिखा था वहाँ पे जो पानी आ रहा था वो एक चश्मे का था, और अब हम जैसे बैठे हुए हैं वही चश्मा है जिसका पानी नीचे वाटरफॉल भी जा रहा है और मज़ीद ज़मीनों को सैराब कर रहा है। जैसे कि आपको कैमरामैन दिखाएंगे, बहुत ही साफ़ पानी है और एक चारदीवारी फिरी हुई है। ये पानी जो है नीचे से ज़मीन से निकल रहा है, साफ पानी है। और यही पानी जो है आगे टनल्स के जरिए आगे जा रहा है। अगर हम उसी कचरे के पानी को फॉलो करते हैं तो यहाँ पे आगे आए तो एक और वाटरफॉल है जो आप देख सकते हैं। इतना साफ शफाफ और इसकी मकदार का अंदाज़ा लगा सकते हैं किस मकदार पानी की मकदार में निकल रहता है। तो जैसे कि आपको ये दिखाएँ कितना साफ शफाफ पानी। तो नाज़रीन, ये मुफ्ती का सफ़र हमारा यहीं तक था। यहाँ पर अगर हम ये हमने नई चीज़ें एक्सप्लोर किए हैं, बहुत ही कुदरती और हसीन नज़ारे हैं जो यहाँ पे छुपे हैं, हम इनको एक्सप्लोर करना चाहते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो का कंटेंट पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और लाइक और कमेंट जरूर